बर्तन बड़ खबर पाणीपाग को नहीं बड़ सूचना नुआ अपडेट तेबे 18 तारिख में बुड़ब सारा ओडिशा प्रबल वर्षा नहीं पाणीपाग विभाग सूचना सतर्क रुह आसूची आउ एक लघुचाप तेबे जानिबा संपूर्ण अपडेट केउं सब जिला को सतर्क सूचना दिया जाइछि एवं कोन रहिछि डिटेल्स इन्फॉर्मेशन ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु जदि पारुछंती आपनकर संग साथी मानको वीडियोटी को शेयर करनियतु जदि फ्रेंड्स आपण माने हमर ई चैनल ले नुआ ही वीडियो देखचोंती पूर्व केबे भी सब्सक्राइब करनाती तबे निहाती चैनल को सब्सक्राइब करे सहित पाखरे आस्तुबा बेल आइकन को बजे रखतांतु तबे किछि दिनर विरति परे पुणी भिजिबो सारा ओडिशा पुणी थे पानी घेर सारा राज्य ओभरटुब होगाक जाऊे कारण आसंता 18 तारिख ओडिशा को आउ एक बड़ वर्षा बर संभव रही है एने भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षर सूचना जारी कर राज्य में लघुचाप जो आसंता 18 तारिख प्रबल वर्षा होगा नहीं पाणीपाग विभाग तरफ सूचना दी जाइए तेज पाणीपाग विभाग सूचना अनुसार उत्तर पूर्व तथा पूर्व केन्द्रीय बंगोपसागर में घूर्णिबलय सक्रिय रही तेणु यह प्रभाव में आसंता 18 तारिख बेले को लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होगा नहीं संभावना रही पाणीपाग विभाग सूचना जारी करिছে तेबे आसंता 4 दिन मध्य उत्तर बंगोपसागर अंचल में लघुचाप क्षेत्र सृष्टि होवार संभावना रही एने भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षर ओडिशावासी को सतर्क सूचना जारी होइছে तेबे राज्य में पुणी हेब प्रबल वर्षा आज प्रबल वर्षा नहीं 13 जिला को येलो वार्निंग जारी कर जाइए तेबे से समस्त जिला गुड़िक होछि बालेश्वर भद्रक जाजपुर कटक खोर्धा नयागढ़ गंजाम अनुगुल ढेंकानाल केन्दुझर मयूरभंज बौद्ध और कंधमाल।